तो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यहाँ पर एक मिक्सचर मशीन है और ये जो है पूरी तरीके से जाम हो गया है। यहाँ पर देख सकते हो नहीं रन कर रहा है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले मैंने मोटर को जो है यहाँ पर खोल लिया है। उसके बाद इसके ऊपर वाले जो ये पंखुड़ी है इसको पेचकस की मदद से निकाल लेंगे। लो, ये दो तरह का आता है, एक कसने वाला आता है और एक बैठाने वाला आता है। तो उसमें भी आप लोग को देखना है। तो यहाँ पर ये लोकल कंपनी है इसलिए ये बैठाया गया है इसमें। तो यहाँ पर जो है इसके साफ्ट जो है बिल्कुल नहीं घूम रहा है, इसका आर्मेचर जो है बिल्कुल नहीं घूम रहा है और इस पर जंग बहुत ज़्यादा लग गया है। ठीक है, शायद इसी कारण जो है नहीं रन कर रहा है। तो मैं सबसे पहले मोटर को जो है ओपन कर लेता हूँ, मतलब पूरी तरीके से खोल लेता हूँ। इसके आर्मेचर को बाहर निकाल देंगे लो। तो मैं यहाँ पर थोड़ा वीडियो को जो है फास्ट किया हूँ, और वीडियो अच्छा लगे तो भाई लाइक जरूर कर दो, और चैनल पर नया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हाथ से घुमाया तो यहाँ पर जो है थोड़ा चालू हो गया है। यहाँ पर देख सकते हो ड्रिल मशीन के सहारे मैंने पकड़कर उसके बॉडी को जो है घुमाया तो ये घूमने लगा। तो यहाँ पर मैंने सीरीज पेपर की मदद से जो है इसको थोड़ा साफ्ट को यहाँ पर देख सकते हो नीचे डस्ट गिरा हुआ है, मतलब इसका मुरझाया हुआ जो भी पार्ट है वो गिर गया है। तो इस पर सीरीज पेपर मार देंगे लोग अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग जो जार यूज कर रहे हो उसको चेंज कर देना है। ठीक है, क्योंकि उसी के पानी गिरने की वजह से जो है जंग लग जाता है, उसमें से जो मसाला वगैरह पिसाया जाता है तो वो जंग लग जाता है। उसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा ऑयल डाल दिया है। आप लोगों के पास ग्रीस हो तो ग्रीस ही डालना। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने तो उसको जो है डाल दिया है, लेकिन इस पर प्रोटेक्शन के लिए हम लोग और चीज़ करेंगे। यहाँ पर देखो ये रुई दिया गया है, लेकिन हम लोग को इस पर जो है ये काम नहीं कर रहा है, क्योंकि इसमें भी दोस्तों जो जब ये चलता है तो हलचल मचा देता है, पूरा वाइब्रेशन करता है। तो यहाँ पर मैंने एक ट्यूब काट कर और इसके ऊपर जो है लगा दिया है। यहाँ पर कुछ देख सकते हो इस तरीके से, और इसके ऊपर जो है थोड़ा ऑयल डाल देंगे लो। आप लोग इस ट्यूब को जो है फेविक्विक द्वारा भी सटा सकते हो इसमें, ताकि इसमें जो है मतलब अंदर जो है इसके पानी ना जाए। तो यहाँ पर जो है मैंने इसको नहीं चिपकाया है, क्योंकि यहाँ पर जो है इसमें रुई दिया गया है तो इसके ऊपर जो है दाब देगा ये, इसलिए मैंने इसको जो है नहीं चिपकाया है। और इसको जो है मैं आर्मेचर को और फील्ड कोइल मैग्नेटिक फील्ड कोइल को बैठा लेता हूँ। उसके बाद मैं आप लोग को पूरे प्रूफ के साथ दिखला रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं थोड़ा वीडियो को जो है फास्ट किया हूँ। दोस्तों आप लोग कार्बन वगैरह भी बदलना चाहते हो तो इसका उसी वक्त जो है कार्बन भी बदल सकते हो, क्योंकि इसमें जो है लोकल कंपनी है तो ये मतलब इसमें कार्बन बहुत ज़्यादा, मतलब ये हमारे पास 2-3 बार रिपेयरिंग के लिए आ चुका है। तो ये कार्बन बहुत ज़्यादा खींच रहा है। तो इसके ऊपर जो है थोड़ा ऑयल डाल देते हैं। आप लोग ग्रीस यूज करो, मैं कह रहा हूँ ग्रीस, क्योंकि ग्रीस जो होता है थोड़ा मोटा होता है और इसमें लपटाता ही रहेगा तो ये अंदर जाने का चांस नहीं बनता है। ठीक है, तो मेरे पास ऑयल है तो मैं ऑयल ही डाल दे रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने ऑयल को जो है डाल दिया है, और इसको जो है पूरी तरीके से अब हम लोग बॉडी में जो है कस लेते हैं लोग। तो यहाँ पर अभी तो अच्छे तरीके से रन कर रहा है। तो यहाँ पर मैं चेक कर रहा हूँ कि ये लीकेज हो रहा है या नहीं, मतलब कि हमारा जो ऑयल डाला था उसमें वो नीचे आ रहा है या नहीं। यहाँ पर नहीं आया है। इससे क्या होगा कि दोस्तों यहाँ पर जो है प्रोटेक्शन इससे बने रहेगी, आप लोग को मतलब मोटर की प्रोटेक्शन बने रहेगी। और यहाँ पर देख सकते हो रन कर रहा हूँ तो अच्छी तरह से रन हो जा रहा है। और वीडियो अच्छी लगे तो भाई लाइक जरूर कर दो, और चैनल पर नया तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से हमारा रन हो रहा है। मैं फिर से दोबारा चला कर दिखला रहा हूँ आप लोगों को, तो देख सकते हो। तो लाइक कर दो, चैनल पर नया चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो।